अमेरिकी रियासत शिमाली कैरोलिना में बर्फानी तूफान के बायस मौसम शदीद सर्द हो गया है। 100 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से चलने वाली तूफानी हवाओं ने तबाही फैला दी। बर्फानी तूफान की शिद्दत की वजह से इसे बम साइक्लोन करार दिया गया है। अमेरिकी मीडिया के मुताबिक शार्लेट एयरपोर्ट बर्फ से ढक गया। 1000 से ज्यादा परवाजें मनसूख हो गईं। 1.5 लाख अफराद बिजली से महरूम हैं। हुकाम ने शहरियों को गैर जरूरी सफर से गुरेज की हिदायत की है। तूफान से $15 बिलियन से ज्यादा के नुकसान का खदशा है।